देख सकते हैं। सो ये जो किक है वो स्लिप करेगा, किक जो है आपका स्लिप करेगा। उसके बाद जस्ट यहाँ पे आपको घुमा के घुमा। सो अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो देख सकते हैं यहाँ पे एक जो बोल्ट आता है इसको हमको लूज़ करना पड़ेगा, रिंग पाना है, उससे हम यहाँ पे इसको लूज़ करेंगे। तो आप देख सकते हैं जितना भी ऑयल है वो यहाँ से नीचे से आ रहा है और ऑयल को ड्रेन होने देते हैं। फिर हम क्लच कवर खोलेंगे। तो क्लच कवर को खोलने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं 8 mm का टी रेंज, जो कि ये जो बोल्ट है 8 mm का रहता है। इस पत्ती को हम हटाएंगे। ओके, सब ने क्लच चेम्बर अच्छे तरीके से रिमूव कर लिया है और पैकिंग जो है बिल्कुल फटा नहीं है। यहाँ पे एक पिन आता है, तो इसके बारे में मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। तो इसको मैं साइड में रखते हैं। और ये जो मतलब आपका बैलेंसर है, इसको खोलने के लिए यहाँ पे देख सकते 3 नट दिया हुआ है और जिसके साथ ये वॉशर आता है वही वॉशर आपको लगाना है। मैंने जब इसको कपड़ा डाला था, कोई भी मेटल का चीज़ डाल सकते हैं बट उसमें प्रॉब्लम हो सकती है, तो हमने कपड़ा डाला है। सो कि लॉक हो चुका है। इसको हम उल्टी तरफ घुमाएंगे, ये इजीली निकल जाएगा। अब देख सकते हैं पेनियम को कोई भी हार्म नहीं पहुंचा है, ठीक है, क्योंकि ये कपड़ा था। सो हमने सारा नट को निकाल लिया है। अब ओके, नट को निकाल लिया है। अब इसको खींचना है। सो देख लीजिए यहाँ पे, और यहाँ पे एक पैकिंग आता है। सो यहाँ पे जो पैकिंग आता है वो पैकिंग ही भी गायब है। सो यहाँ पे देख सकते हैं खोलने के लिए ये जो चीज़ है मूव कर रहा है। सो मूव हमको नहीं करना है, क्या करना पड़ेगा देख सकते हैं यहाँ पे एक लॉक करना पड़ेगा। तो वही हम कपड़ा डालेंगे और इसको टाइट करेंगे अच्छे तरीके से। ओके, ये खुल चुका है। इसको पहले घुमाना पड़ेगा। तो जस्ट इसको ओके। और यहाँ पे ध्यान रखने वाली चीज़ ये है, यहाँ पे देख सकते हैं कि लॉक आता है। सो इस लॉक यहाँ पे इस खांचा में बैठता है, तो इस लॉक को भी आपको ध्यान में रख देना है। सो अगेन हम इस पेनियम, ये जो पेनियम है और इसके बीच में कपड़ा रख रहे हैं मिक्स। और ये जो ऑयल पम्प है, ऑयल पम्प की गैलरी को टच ना हो, ठीक है। हम और यहाँ पे 8 mm का जो बोल्ट है आपको खोलना पड़ेगा। और मेक श्योर जो क्रॉस टाइट में एक साथ बिल्कुल ना खोले, जो स्प्रिंग है वो टेढ़ा हो सकता है, थ्रेड में डैमेज हो सकता है। सो यहाँ पे थोड़ा सा खोलेंगे, फिर इसको क्रॉस टाइट में ये वाला खोलेंगे। ठीक है, सारा बोल्ट निकल चुका है। अब इसको देख सकते हैं, ये जो आपका लॉक पत्ते होता है, ठीक है, और ये इनसाइड की तरफ रहेगा। इसको हम रख देते हैं और जो स्प्रिंग आता है वो 6 स्प्रिंग हम यहाँ पे बाहर निकालेंगे। और ये भी 6 स्प्रिंग जो होता है वो कोई भी इशू नहीं आएगा। और जो 100cc बाइक होता है उसमें, अगर इसमें जो ओल्ड बाइक होता है उसमें 6 है, सो इसमें इसलिए इसका क्लच का पुल है जो आपका हार्ड है, क्योंकि इसमें 6 स्प्रिंग को आपको दबाना पड़ रहा है। अभी जस्ट एक पुलर मतलब होल्डर बोरो किया है एक मैकेनिक से। सो आपको क्या करना है, सो यहाँ पे देखना है आपको बाइक में क्या है। देख सकते हैं यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 पिन का जो क्लच सेंटर है, तो इसको पुलर बोलते हैं, मतलब होल्डर बोलते हैं। तो इसको जस्ट इसमें फंसाना है, ठीक है।
अब जो 19 नंबर का मेरे पास एक गोटी रिंग है, सो इसके जस्ट यहाँ पे फंसा के खोलना है। यहाँ पे देख सकते हैं सपोर्ट मिल रहा है, और जस्ट को खोलना है जोड़ लगा के। खुल गया ये, वैसे इसको लगाना है, देख लो। और इसके साथ एक वॉशर आता है, वॉशर अभी नहीं निकलेगा। जो पूरा जो क्लच असेंबली है उसको हम निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे पूरा निकल चुका है। और यहाँ पे एक बुश रहता है, यहाँ पे एक बुश रहता है। सो इस बुश को आपको धान में निकाल लेना है, निकालने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे एक वॉशर रहता है, सो देख लीजिए। उसको भी जिस तरीके से निकाल लेते हैं, सो बुश को भी रहने देते हैं। सो हमको मेन इसमें काम करना है। सो जो मैं प्ले बता रहा था, यहाँ पे अगर आप देख लीजिए, सो ये जो कटोरा है और ये जो पेनियम है, इसके बीच में बिल्कुल भी प्ले नहीं होना चाहिए। सो देख सकते हैं बिल्कुल टाइट है, इस केस में कोई भी इशू नहीं है। सो देख सकते हैं, मैं देखता हूँ। सो प्लस वेट, सो इतना सारा सामान हमने परचेज किया है अभी। सो दिस इज़ द गियर लीवर, मतलब गियर आपका सैफ्ट। सो इसका प्राइस अगर मैं आपको दिखाऊं, बजाज बॉक्सर में क्या होता है, प्राइस देख सकते हैं 213 रुपये MRP है। और ये आपका सैफ्ट, न्यू सैफ्ट। सो ये जो बगल है, इसमें जो छोटा वाला स्प्रिंग लगेगा, और यहाँ पे एक बुश ले, जो चलिए फटाफट निकाल लेते हैं। इसको जस्ट प्रेस कर रहा है, और यहाँ पे जैसे था वैसे ही आपको निकाल लेना है। देख सकते हैं आराम से बाहर आ रहा है, इस तरीके से बस आपका जो गियर लीवर है इस तरीके से आप चेंज कर सकते हैं। सो हम नया वाला लाए हैं, और इसके पहले जो स्प्रिंग आता है इसको हमको निकालना पड़ेगा। लीवर है, इसको जस्ट इस तरीके से, और ये निकल जाएगा, और ये निकल गया, ठीक है। और एक चीज़ मैं बता दूं, ये जो स्प्रिंग है, स्प्रिंग में अगर प्रॉब्लम आता है तो आपका गियर काम नहीं करेगा। सो मेक श्योर इसमें कोई मतलब क्रैक वगैरह ना हो। तो इस केस में ये सही है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि बुश, इसको भी हमको निकाल लेना है। यहाँ पे इसको हम बाद में निकालेंगे। सो मैं पहले नया वाला लगा लेता हूँ। ये जो स्प्रिंग है इसको इंस्टॉल कर लिया है। अब इसके ऊपर एक बुश आता है, तो बुश को यहाँ पर डालना पड़ेगा। और इसके साथ एक जो इस तरह का स्प्रिंग आता है, तो स्प्रिंग को निकालना पड़ेगा। तो गियर लीवर लगाने का सही तरीका देख लीजिए। पहले आपको स्प्रिंग को नहीं लगाना है, जो मोटा वाला स्प्रिंग आता है उसको जस्ट यहाँ पे जो घाट दिया है यहाँ पे अटकाना है। और हमने ये तो स्प्रिंग लगा दिया है, और जस्ट इसको डायरेक्ट यहाँ पे होल है, देख सकते हैं, इसमें इंसर्ट कर देना है, देख सकते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ जो है ये इसके अंदर से जाएगा, ओके। और इसको जस्ट यहाँ पे, ओके, ठीक है, प्रॉपर फिटिंग हो गया, कोई भी इशू नहीं है। उस साइड हम गियर लेवल लगा देंगे। सो इसका हम काम होगा। और ये जो चेम्बर है हमने अच्छी तरीके से क्लीन कर लिया है। जितनी भी गंदगी है वो अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना बहुत ही ज़रूरी होता है। फिल्टर आता है जो कि इंटरनल फिल्टर बोलते हैं, देख सकते हैं गंदगी। तो इसको क्लीन करके हमको लगाना पड़ेगा। और अब यहाँ पे जस्ट आपको इंसर्ट कर देना है, ओके। प्रॉपर देखिए इसका उल्टा सीधा कुछ नहीं होता है। अब हम जो क्लच बास्केट जो हाउसिंग होता है, सो ये जो चीज़ है, सो हमने चेक कर लिया, कोई भी इशू नहीं। और एक इसमें एक प्रॉब्लम है, मैं अप्रिशिएट कर रहा हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे घाट बन चुका है। ये अभी कंपनी या फिर मैं भी रिकमेंड करता हूँ कि इसको ना चलाइए, बट मेरे पास नहीं है और इसको मतलब मार्केट में नहीं मिल रहा है, तो इसको भी हम यूज़ कर लेंगे। और एक चीज़ हो सकता है, इसकी वजह से आपका क्लच प्लेट अगर आप डालेंगे जल्दी ख़राब होने का चांस रहता है, बट हम इसी को इंस्टॉल कर लेंगे। इशू थोड़ा सा आ सकता है, बट लेट्स ट्राई। देख सकते हैं कट चुका है, इसको क्लच हाउसिंग कहते हैं।
सो यहाँ पे एक वॉशर आता है, वॉशर हमने पहले से लगा रखा है, और ये जो बुश है, बुश के ऊपर हम जस्ट फिटिंग, और इसका कोई टाइमिंग नहीं होता है, जैसे पल्सर वगैरह में टाइमिंग होता है, इसको कोई टाइमिंग नहीं होता है। सो जस्ट इसको, और एक चीज़ अगर मैं आपको दिखाऊँ, पहले हम क्लच प्लेट फिटिंग कर लेते हैं, फिर इसके साथ करेंगे। तो पहले हम क्लच प्लेट आपको दिखा देता हूँ। सो पिछले वाले जो क्लच प्लेट होता है उसका हालत देख लीजिए। ये जो मटेरियल है बिल्कुल पतला हो चुका है, और ये पूरा बर्न आउट हो चुका है, और ये जो है आपका पूरा देख सकते हैं हार्ड हो चुका है। तो इसको हम चेंज करेंगे। इसमें बेसिकली देखते हैं बॉक्सर में क्या होता है, एक 4 क्लच प्लेट आता है, और ये जो स्टील का प्लेट आता है, स्टील का प्लेट को बोलते हैं इसको प्रेशर प्लेट, ये प्रेशर डालते हैं। सो एक्चुअली प्रेशर प्लेट इसमें सही है, बट फिर भी हम चेंज करेंगे। इसका कॉस्टिंग मैं बताता हूँ किस तरह, मतलब कितना आपका खर्च होने वाला है। सो हमने मार्केट से प्रेशर प्लेट खरीद के लाया है। तो इसका कॉस्टिंग देख सकते हैं, ओनली 49 रुपीज़। सारा चीज़ नया डाल रहे हैं बेटर पिकअप के लिए, और पिस्टन का काम बाद में दिखाएंगे। पिस्टन साउंड कर रहा है, आवाज़ कर रहा है। पिस्टन हमने नया डाला था बोर किट, बट फिर भी आवाज़ कर रहा है, कुछ इशू होगा। सो देख सकते हैं दिस इज़ द न्यू प्रेशर प्लेट। इसमें बेसिकली 5 है, 1 2 नहीं सॉरी ओके, इसमें 4 प्रेशर प्लेट आता है, ठीक है। हम तो यूज़ करने वाले एक। सो ये आपका प्रेशर प्लेट हो गया, और यहाँ पे जो है क्लच प्लेट देख लीजिए, बिल्कुल बजाज का ओरिजिनल है। और यहाँ पे जो प्राइस हमको दिखाने वाले हैं देख सकते हैं 167 रुपीज़। बेसिकली बजाज बॉक्सर का या फिर बजाज के कोई भी पार्ट्स का वैल्यू उतना ज़्यादा नहीं होता है। सो यहाँ पे इसको निकालते हैं। सो अब इसमें हम फिटिंग करेंगे। ये जो क्लच प्लेट होता है और ये प्रेशर प्लेट, ठीक है। और ये आपका क्लच सेंटर, सॉरी ये आपको बोलते हैं क्लच हब। इसका प्राइस देख सकते हैं, इसका प्राइस शायद मिट चुका है, देख लीजिए 168 रुपीज़ या फिर 165 रुपीज़। इसको फटाकर से ये हो गया आपका क्लच हब। इसमें और पिछला वाला जो क्लच हब था वो हम दिखाने वाले हैं। देखिए क्यों हम इसे चेंज कर रहे हैं। वीडियो को देखते रहिए, आपको अगर इंटरेस्टिंग लग रहा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सो ये आपका ओल्ड और ये है आपका नया। सो देख लीजिए, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा कट चुका है। ये थोड़ा सा कटा है, ज़्यादा नहीं कटा है, बट ये जो नया वाला है देख लीजिए प्रॉपर है, कुछ कटा वटा नहीं है। इसको हम चेंज करेंगे, और हम चेंज करने वाले हैं ये जब का, इसको ये तो ओल्ड वाला हो गया। और ये आपका क्लच सेंटर बोलते हैं। सो ज़्यादातर यही करता है। सो क्लच सेंटर हम नया लाए हैं, देख सकते हैं। इसको भी हम कंपैरिजन करके दिखाने वाले हैं। सो ये हो गया आपका क्लच सेंटर। सो इसमें पुराने वाले में देख लीजिए पूरा कट चुका है, देख सकते हैं पूरा, यहाँ पे देख लीजिए कट चुका है, घिस चुका है, थोड़ा सा ही कटा है बट कट चुका है। इसमें क्या होगा, अगर ये कट जाता है तो आपका ज़्यादातर क्लच स्लिप करेगा और प्रॉब्लम होगा, क्लच प्रॉपर वर्क नहीं कर पाएगा। सो ये आपका नया, ये में देख सकते हैं इसमें ये जो लेवल है प्रॉपर है, इसमें कोई घिसावट नहीं है। सो ये हमारा नया क्लच प्लेट। सो इस तरह से फिटिंग होता है, देख लीजिए। और यहाँ पे कोई भी मार्किंग अभी तक मुझे दिखा नहीं है, कोई मार्किंग नहीं। पल्सर वगैरह में शायद मार्किंग होगा। ये आपका हो गया प्रॉपर तरीके से फिटिंग। इसको हम फिटिंग करेंगे, और उल्टा सीधा इसके कुछ नहीं होता है, ठीक है। उल्टा सीधा कुछ नहीं होता है, जस्ट आपको डालना पड़ेगा। पहले आपका क्लच प्लेट जाएगा, ओके। फिर क्लच प्लेट, फिर आपका प्रेशर प्लेट, फिर क्लच प्लेट, बस इतना ही, ठीक है। अंदर की तरफ हमने क्लच प्लेट से स्टार्ट किया था और एंड भी हो रहा है क्लच प्लेट से। अब
इसमें प्रेशर प्लेट एक रह चुका है, इसको देने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से, ठीक है। तो और फिटिंग हो गए, फिटिंग हो गए। अब यहाँ पे देख सकते हैं एक कट बाहर की तरफ लगा है। सो जो बाहर वाला क्लच प्लेट है वो इसमें लगेगा। पहले हम इसमें इसके जो है पीछे की तरफ एक वॉशर आता है, वॉशर शायद इसमें नहीं है। ओके, इस तरीके से आपको फिटिंग करना है। ओके, सो 3 क्लच प्लेट और एक प्रेशर प्लेट जा चुका है। और जो बाहर वाला क्लच प्लेट है, सो इसमें ये जो खांचा है इसमें फिटिंग होगा। सो देख लीजिए। ओके, सो देख लीजिए प्रॉपर तरीके से फिटिंग हो चुका है। और ये वाला चीज़ जो है फ्री घूमना चाहिए, ठीक है। सो इसका फिटिंग हो गया प्रॉपर तरीके से। अब इसमें जो है हम नट लगाएंगे। सो यहाँ पे ना जो 19 नंबर का नट आता है, तो नट को लगा देंगे। इस नंबर का नट, तो इसको जस्ट आपको टाइट करना है। ओके, ना है टाइट होने के बाद भी ये फ्री घूमना चाहिए। उसको हम साफ कर लिए हैं। इसमें स्प्रिंग लगा देंगे इस तरीके से। और इसके उल्टा सीधा कुछ नहीं होता है, कैसे भी आप लगा सकते हैं। इस प्लेट को हम जस्ट इसके अंदर से डाल लेंगे और एक एक करके टाइट कर लेंगे सबको। और इसमें 8 mm का बोल्ट आता है। हमने पिनिंग की वजह से इसको लॉक किया है। जस्ट हम फाइनल टच दे रहे हैं, देख सकते हैं। अभी आपको क्रॉस टाइट में टाइट करना है। ओके ओके, सो इसको प्रॉपर तरीके से लगाने के बाद ये पिनिंग हमने लगा दिया है। अब जो बैलेंसर है इसको भी हमने प्रॉपर तरीके से क्लीन कर लिया है। सो हमने इसको टाइट कर दिया प्रॉपर तरीके से, वही पुराना तरीका। अब इसके साथ एक ओरिंग मतलब पैकिंग टाइप का आता है, बट मैं जब खोल रहा था नहीं था। सो मेरे पास एक पड़ा था, बट इससे बड़ा लग रहा है। सो किस तरीके से फिटिंग करते हैं देखें। इस होल को यहाँ पे मिलाइए और इसको मिलाइए और इसके ऊपर ओवरलैप हो रहा है। जितना ओवरलैप हो रहा है उतना देखिए, इतना तरीके ओवरलैप हो रहा है उसके ऊपर। सो हम इसको काट देंगे। अब इसके ऊपर लगा देंगे, देखिए हो गया। अब जो जो होल यहाँ पे नहीं मिल रहा है, पहले होल को मिलाइए। ओके, होल को मिलाइए। अब यहाँ पे इस होल को देख सकते हैं नहीं मिल रहा है, इसको हम थोड़ा सा छेद कर देंगे यहाँ पे। जुगाड़ वाला है, मेरे पास नहीं है, बट प्रॉपर तरीके से काम कर जाएगा, ठीक है। लग गया प्रॉपर तरीके से, हो गया। और फिर एक बार ये जो खांचा है ना, जो घाट है, इसमें ज़्यादातर धूल मिट्टी रह जाता है। सो मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ सारा चीज़। वीडियो लेंदी हो सकता है, बट एक वीडियो देख लीजिए, आपको बहुत नॉलेज मिलने वाला है। बस हल्का सा टाइट करना है और इसको यहाँ पे जस्ट हल्का सा टाइट करना है, जस्ट होल में ठीक से लग जाए। बस इसकी मदद ले सकते हैं, देख लीजिए। पार्टिकल रह सकता है, रहेगा ही,
ओके, और इसको थोड़ा सा टाइट करने के लिए वही पुराना तरीका अपनाएंगे। यहाँ पे जो है ये वाला ऐसे फंसाएंगे, बस इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है। फाइनल टच देने के बाद यहाँ पे एक बियरिंग लगता है जो कि इसमें पुल करता है। कैसे फिटिंग पहले से किया हुआ है देख लीजिए। ये वाला जो हिस्सा है अंदर की साइड पुश होगा, ठीक है। अब इसके साथ जो बियरिंग आता है, यहाँ पे देख लीजिए, एक चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, इससे दाग है। सो ये वाला हिस्सा जो है अंदर की साइड रहेगा, सॉरी हाँ, ये वाला जो शाइनिंग दिख रहा है, तो शाइनिंग का जो पार्ट है वो अंदर की टाइप रहेगा। सो इस तरीके से जस्ट अब इसकी इनर पार्ट में आपका टेस्ट करना है। क्लच जो कटोरा होता है उसमें ये देख सकते हैं, यहाँ पे एक लीवर होता है। सो मैं आपको पूरा ओपन करके दिखा रहा हूँ। सो ठीक है, यहीं पे आपका क्लच वार करता है, तो इसको जस्ट इसका अंदर से डालना पड़ेगा। यहाँ में जो होल होता है, ठीक है, ठीक है। अब इसके अंदर एक पिन आता है इस तरह, और इसको हम थोड़ा सा ग्रीसिंग कर देंगे। मतलब यहाँ पे इंजन ऑयल रहता है बट फिर भी थोड़ा सा हल्का सा, जस्ट बारीकी सा, ठीक है, जस्ट, ठीक है। और ये जो होल है इसके अंदर बिठा देना है, इसके अंदर चला जाएगा, देख सकते हैं। और ये जो क्लच है देख सकते हैं ऐसे काम करता है। ओके, ये जो चीज़ है इसके अंदर से जाएगा। बस अब ये फिटिंग हो चुका है प्रॉपर तरीके से। सो हम सारा नट वगैरह कैसे देते हैं फिर हमको दिखाते हैं। वही पुराना तरीका, ये जो 8 नंबर का बोल्ट होता है। सो पैकिंग हमारा सही था इसलिए हम इसी पैकिंग को यूज़ करें। सो कल बहुत रात हो चुका था, अभी क्या प्रॉब्लम हो रहा है, नया प्रॉब्लम स्टार्ट हो चुका है। मैंने क्लच कैसे लगाते हैं प्रोसीजर मैंने दिखा था आपको, जस्ट स्टार्ट करना इजीली हो जाएगा। बट मैं जब स्टार्ट कर रहा था क्या हो गया कि क्लिक किक जो है ना, देख सकते हैं ये जो पेनियम है इसके अंदर टच ही नहीं है। सो मैं जब किक कर रहा हूँ तो ये स्लिप कर रहा है। तो इन केस में मैं दिख रहा था, एक सेकेंड। सो देख लीजिए यहाँ पे जो आपका किक का सैफ्ट फंसता है वो टूट चुका है, अगर मैं आपको दिखा पाऊँ। सो चेम्बर जो है पूरा फ्रैक्चर हो चुका है। हो सकता है 20-21 साल का गाड़ी हो, ऐसा तो होना ही था, बट अगर रास्ते में हो जाता तो प्रॉब्लम हो जाता। मैंने जब खोला तब जाके मुझे पता चला यहीं पे टूट चुका है, मेरे टुकड़े यहाँ पे है। सो अब किक का भी काम नहीं करेगा। और इसको कैसे लगाते हैं देखिए, ये जो किक है ना इसको स्टेडी रखता है, ऐसे स्टेडी रखता है, तब जाकर आपका पिनियम में फंसेगा। बट ये नीचे जो टूट चुका है तो आपका ये स्क्रीक मतलब आपका सैफ्ट जो है ना इस तरह से टेढ़ा हो जाएगा, तो आपका यहाँ पे इसको घुमा नहीं पाएगा, और इसको नहीं घुमा पाएगा तो आपका किक नहीं लगेगा। सो आशा करता हूँ पिछले वीडियो में आपको मज़ा आया होगा कैसे एक क्लच प्लेट रिप्लेस करते हैं। सो आज अभी खर्चा बहुत ज़्यादा होने वाला है। पूरा इंजन हम खोलने वाले हैं। ये जो पिस्टन साउंड कर रहा था, पिस्टन आवाज़ कर रहा था, उसका साउंड मैं अगले वीडियो में दे दूंगा। पूरा इंजन कैसे खोलते हैं अभी वीडियो आने वाला है, और वो तो करना ही पड़ेगा। और पिस्टन बोरिंग करेंगे और प्रॉपर सब कुछ सही करेंगे, बाइक का कोई इशू नहीं है। सो चलिए इसको यूँ फटाफट ऐसे लगाते हैं। लगाने के बाद इसको जस्ट पैकिंग वैकिंग करते हैं, और अब हमको ठेला दे के स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है।